الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمننا ولا عامة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. محترم ناظرین, نکاح کے مسائل کے سلسلے میں ہماری گفتگو مسلسل جاری ہے اور نکاح کے وہ مسائل جن کا جاننا ہم میں سے ہر خاص و عام کے لیے بے حد ضروری ہے, ان مسائل پر ہم گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آج بھی انہی مسائل میں سے ایک انتہائی اہم مسئلہ لے کر کے آپ کے سامنے ہم حاضر ہوئے ہیں. اس سے پہلے پہلی والی مجلس میں ہماری گفتگو اس بات پہ ہو رہی تھی کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کا ہونا کسی نکاح کے صحیح ہونے کے لیے شرط ہے. کوئی نکاح کب صحیح مانا جائے گا اور شرعی اعتبار سے اس کو کب اعتبار حاصل ہوگا, اس کے لیے کچھ شرطیں ہیں. انہی شرطوں میں سے ایک شرط یہ ہے کہ لڑکا اور لڑکی آپس میں کفو ہوں. کفو کا مطلب ہوتا ہے, یہ عربی کا کلمہ ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے کے مماثل, ایک دوسری کی طرح, ایک دوسرے کا جوڑا. تو لڑکا اور لڑکی کا ایک دوسرے کے لیے کفو ہونا یہ نکاح کے صحیح ہونے کے لیے شرط ہے. لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن میں لڑکا اور لڑکی کا ایک دوسرے کے کفو ہونا یہ شرط ہے نکاح کے صحیح ہونے کے لیے. تو دو چیزیں ایسی ہیں جن میں لڑکے کا اور لڑکی کا کفو ہونا اور برابر ہونا یہ شرط ہے, تبھی نکاح شرعی ہوگی اور تبھی وہ نکاح, اس نکاح کو اعتبار حاصل ہوگا ہماری شریعت کے اندر. ان دونوں چیزوں میں سے پہلی چیز ہے کہ دونوں کا دین ایک ہو, دین اور ایمان میں دونوں کفو ہو. ایسا نہ ہو کہ دونوں میں سے ایک مسلمان ہو اور ایک غیر مسلم ہو. اگر ایسی شادی ہو رہی ہے کہ لڑکا اور لڑکی دونوں میں سے کوئی ایک مسلم اور دوسرا غیر مسلم ہے, تو ایسے نکاح کو ہماری شریعت میں کوئی اعتبار حاصل نہیں ہے, وہ نکاح صحیح نہیں ہے. اس کے لیے قرآن کریم کی ایک آیت کی میں نے ابھی تلاوت کی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّا, کسی مشرکہ عورت سے شادی نہ کرو, اس وقت تک شادی نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لے آئے. اگر شادی کرنا چاہتے ہو تو اگر کوئی مومنہ عورت ہے اور وہ لونڈی بھی ہو تب بھی وہ اس مشرکہ عورت سے بہتر ہے جو مشرکہ عورت آزاد ہے. یعنی مشرکہ آزاد عورت کے مقابلے میں مومنہ غلام عورت یہ بہتر ہے. تو اگر کسی مشرکہ عورت سے آپ شادی کر رہے ہیں تو آپ کی شادی کو شریعت میں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے, وہ شادی صحیح نہیں ہے. تو یہ تو ہدایت ہوئی لڑکوں کے لیے کہ اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو مسلم لڑکی سے شادی کریں, تبھی آپ کی شادی شرعی مانی جائے گی اور صحیح مانی جائے گی. اسی طرح سے آگے اللہ رب العالمین نے لڑکیوں کو بھی ہدایت دی ہے. آپ نے اللہ رب العالمین نے لڑکیوں کے سلسلے میں فرمایا ان کے اولیاء کو مخاطب کرتے ہوئے کہ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا, اپنی لڑکیوں کی شادی غیر مسلم لڑکوں سے نہ کرو. ایک مسلم لڑکا, ایک مومن لڑکا جو غلام ہے وہ اس آزاد لڑکے سے بہتر ہے جو مشرک ہے. یعنی اگر مومن ہے تو غلام ہے تب بھی چلے گا, لیکن اگر وہ لڑکا مشرک ہے تو مشرک اس غلام سے بھی بدتر ہے. اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو لڑکا اور لڑکی دونوں کا اسلام پر ہونا, ایمان پر ہونا یہ شرط ہے. اگر یہ شرط نہیں پائی جا رہی ہے
तो उस निकाह को कोई भी एतबार हासिल नहीं है। यहां पर इस शर्त के अंदर एक एक्सेप्शन है, एक इस्तिस्ना है। वो इस्तिस्ना ये है कि कोई अगर मुस्लिम लड़का है तो किसी यहूदी या नसरानी लड़की से वो शादी कर सकता है। ये हुक्म लड़कियों के लिए नहीं है, कोई मुस्लिम लड़की यहूदी लड़के या नसरानी लड़के से शादी नहीं कर सकती। कोई मुस्लिम मर्द यहूदी औरत या नसरानी औरत से शादी कर सकता है, उसको इस बात की इजाजत है, बशर्ते कि वो जो औरत है नसरानी मजहब पर हो या यहूदी मजहब पर हो, ऐसा ना हो कि वो मुलहिद हो गई हो, बददीन हो गई हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, अल्यौम उहिल्ल लकुम अत्तय्यिबात व ताआमुल लदीना ऊतुल किताब हिल्लुल लकुम व ताआमुकुम हिल्लुल लहुम والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर अहले किताब की औरतों से, वो औरतें अहले किताब की वो औरतें जो अफीफा हैं, उनसे शादी करने की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इजाजत दी है। तो अगर कोई यहूदी या नसरानी लड़की से कोई मुस्लिम लड़का शादी करता है तो वो शादी करना जायज है, वो शादी सही है, वो शादी मोतबर है। हाँ, अलबत्ता इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आपको मुस्लिम लड़की मिल रही है तो मुस्लिम लड़की से शादी करना आपका ज्यादा बेहतर है, क्योंकि एक गैर मुस्लिम लड़की से जो कि यहूदिया या नसरानिया है, उससे शादी करने में बाद में कई सारी परेशानियां, कई सारी खराबियां लाजिम आ सकती हैं, जैसा कि कई दफा हम मुलाहजा करते हैं। एक वाकया मैंने शेख इब्न उसैमीन के यहाँ पढ़ा इस सिलसिले में कि कोई शख्स था, उसको कोई नसरानी औरत पसंद आ गई। अब चूंकि नसरानी औरत से शादी करना जायज है, अब वो उससे शादी करने के पीछे पड़ गया। उस नसरानी औरत ने कहा कि मैं आपसे शादी उस वक्त तक नहीं करूंगी जब तक आप नसरानी मजहब कबूल ना कर ले। वो इस तरह से उसका दीवाना हो रहा था कि उसने अपना दीन छोड़ दिया और नसरानी मजहब इख्तियार कर लिया। जब उसने नसरानी मजहब इख्तियार कर लिया तो उस औरत ने कहा कि मुझसे शादी करने के लिए जो अपना दीन छोड़ सकता है वो मुझे भी कभी छोड़ सकता है, और उसने उसको मुस्तरद कर दिया, उसे शादी नहीं किया। उसका दीन और ईमान भी गया और जो चीज चाहता था वो चीज भी उसे नहीं मिली। तो ये एक खराबी हो सकती है और होती है, ऐसा कई दफा होता है कि इंसान बीवी के लिए, औरत के लिए पागल हो रहा होता है और इमोशन में वो अपनी सबसे कीमती चीज, अपना ईमान भी वो छोड़ने के लिए तैयार हो जाता है। लिहाजा बेहतर ये है कि आदमी मुस्लिम लड़की का अख्तियार करे। इसी तरह से एक खराबी और लाजिम आ सकती है बसा औकात, खास तौर से अगर वो आदमी कवि नहीं है, साहिब राय नहीं है, कि जब उसके बच्चे होंगे तो उन बच्चों की तरबियत पर उस माँ का असर होगा। जाहिर है उसके बच्चों की तरबियत पर उसकी माँ का असर होगा, तो वहां पर भी उसको परेशानी आएगी। इसलिए गर्चे ये जायज है, लेकिन जब तक आपको मुस्लिम लड़की मिले आपको मुस्लिम लड़की से शादी करना चाहिए। लेकिन अगर कोई यहूदी या नसरानी लड़की से शादी करता है तो उसका शादी करना ये जायज है। ये एक इस्तिस्ना है इस पहले शर्त में कि मुस्लिम लड़के की शादी सिर्फ मुस्लिम लड़की से हो सकती है, मुस्लिम लड़की की शादी सिर्फ मुस्लिम लड़के से हो सकती है। अगर दोनों में से कोई गैर मुस्लिम है तो उस शादी को कोई एतबार हासिल नहीं है, इल्ला ये कि कोई मुस्लिम लड़का किसी यहूदी या नसरानी लड़की से शादी करे तो शादी जायज है। ये पहली शर्त हुई कुफ का, ये पहला माना है। कुफ का एक दूसरा माना है जो कि शर्त है, वो है इफ्फत। इफ्फत का मतलब ये है पाकदामनी। वो अगर कोई पाकदामन लड़का है तो उसकी शादी पाकदामन लड़की से ही होनी चाहिए, जानिया लड़की से नहीं। कोई पाकदामन लड़की है तो उसकी शादी पाकदामन लड़के से ही होनी चाहिए, किसी जानी से नहीं। या इसी तरह से अगर दोनों जानी है तब भी उनका शादी करना ये जायज नहीं है। जब तक वो जानी है तब तक उनका आपस में शादी करना जायज नहीं है। तो लिहाजा इफ्फत ये शादी के सही होने के लिए शर्त है। अल्लाह रब्बुल आलमीन
कुरान के अंदर सूरह नूर के अंदर इरशाद फरमाता है कि अज़ानी ला यनकहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन व ज़ानियतु ला यनकहुहा इल्ला ज़ानिन औ मुशरिक व हुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन। इसका मतलब यह है कि कोई जानी या तो जानिया से शादी करेगा या तो मुशरिका से शादी करेगा, कोई जानिया किसी जानिया से या तो जानी शादी करेगा या मुशरिक शादी करेगा। अब इस आयत का मतलब क्या है? अगर कोई पाकदामन लड़का है, किसी जानिया लड़की से वो शादी कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो या तो जानिया से शादी कर रहा है या तो मुशरिका से शादी कर रहा है। ऐसा कैसे? ऐसा इसलिए कि आयत के आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वह हुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन, यानी जानी से शादी करना मोमिनों पर हराम है, जानी से शादी करना जायज नहीं है। चाहे लड़का जानी हो या लड़की जानिया हो, यह शादी करना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम करार दिया है। अब अगर कोई पाक दामन लड़का किसी जानिया से शादी कर रहा है तो क्या इस हुक्म की मुखालफत कर रहा है कि नहीं? वह हुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन, इसकी मुखालफत कर रहा है वो। अब ये मुखालफत दो सूरतों से खाली नहीं है। या तो ये मुखालफत अल्लाह ताला के हुक्म को इनकार करते हुए होगा, वो इसको माने ही ना, कहे कि मैं इसको नहीं मानता हूं कि ये हराम है। अगर वो इसका इनकार कर रहा है तो इससे वो काफिर हो जाएगा। तो जब वो शादी कर रहा है तो गोया कि काफिर है। या इसी तरह जो सामने वाली लड़की है जानिया, अगर वो इस हुक्म का इनकार करे तो इनकार से वो काफिर हो जाएगी, तो गोया कि वो काफिरा लड़की से शादी कर रहा है। तो अगर वो दोनों इस हुक्म का इनकार करके शादी कर रहे हैं तो गोया कि वो इस्लाम से खारिज हो जा रहे हैं, मुशरिक हैं। और अगर वो इस हुक्म का एतराफ कर रहे हैं कि हकीकत में जानी या जानिया से शादी करना हराम है, हम मानते हैं इसको, लेकिन उसके बावजूद भी वो कर रहे हैं, तो चूंकि ये शादी हराम है, ये शादी होगी ही नहीं, और जब शादी नहीं होगी तो जब दोनों साथ में रहेंगे तो क्या होगा? ज़िना होगा जी। तो ये दो सूरतों से खाली नहीं है। अगर कोई जानी लड़की या लड़के से शादी कर रहा है तो या तो वो जिना करेगा या तो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। अगर इस हुक्म का इनकार कर रहा है तो दायरे इस्लाम से खारिज, अगर इस हुक्म का एतराफ करने के बावजूद भी शादी कर रहा है तो चूंकि ये वो शादी हो नहीं रही है तो वो गोया कि वो दोनों जिना कर रहे हैं। तो इफ्फत ये शादी के लिए शर्त है बुनियादी तौर से लड़का और लड़की के अंदर। यहां पर एक मसला आता है कि अगर कोई लड़का या लड़की नऊज बिल्ला इस जुर्म के अंदर वाके हो गए तो क्या जिंदगी भर उनसे कोई शादी ही ना करे? इसका क्या मसला है? तो इसका जवाब यह है कि किसी भी इंसान को, मर्द या औरत को, जानी उस वक्त तक कहेंगे जब तक वो तौबा ना कर ले। अगर किसी इंसान से यह जुर्म सरजद हो गया और उसके बाद उसे पशेमानी हुई और तौबा की जो शर्तें हैं उन तमाम शर्तों के साथ उसने इखलास के साथ, निदामत के साथ, आइंदा कभी ऐसा ना करने की नीयत के साथ अगर उसने तौबा कर लिया सच्चे दिल से, तो अब उस इंसान को जानी नहीं कहा जाएगा, अब वो उससे पाक हो गया। हदीस के अंदर है कि तौबा पहले के तमाम गुनाह को माफ कर देता है। जिस गुनाह से भी आप तौबा करेंगे वो तमाम गुनाह कल आदम करार दिए जाएंगे। तो अगर कोई लड़का किसी जानिया लड़की से या लड़की किसी जानी लड़के से शादी करना चाहते हैं या वो दोनों आपस में शादी करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि पहले वो दोनों तौबा करें, सच्चे दिल से तौबा करें। अगर सच्चे दिल से तौबा कर ले रहे हैं तो अब उनको जानी नहीं कहा जाएगा, अब उनका निकाह करना और शादी करना जायज है। ये मसला आज के दौर में, इस फिस्को फजूर वाले दौर में बहुत ज्यादा पेश आता है। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो इस क्राइम में मुलव्वस हो जाते हैं, उसके बाद फिर वो शादी करना चाहते हैं आपस में,
अगर वो ऐसा करना चाहते हैं और बगैर तौबा किए बगैर पशिमान हुए वो शादी कर ले रहे हैं तो उनकी शादी नहीं होगी। अगर वो शादी करना चाहते हैं तो पहले तौबा करें, अपने गुनाहों को पहले माफ करवाएं, उसके बाद वो शादी कर सकते हैं। इसी तरह से एक और मसला, इसी से मिलता जुलता मसला पेश आता है जिसके बारे में कई दफा सवाल भी किया जाता है और लोग मखमसे के शिकार होते हैं, शैतान के बहकावे में आकर के ये जुर्म कर बैठते हैं और कई दफा हमल वगैरह का मसला भी आ जाता है जेना के नतीजे में। अब वो लड़की जेना से हामिला हो गई, अब जाहिर है वो क्या करेगी, अब वो उसी लड़के से शादी करना चाहती है तो ऐसी सूरत में क्या हुक्म है। ऐसी सूरत में सबसे पहला हुक्म तो ये है कि वो दोनों तौबा करें पहले, ताकि जेना के हुक्म से निकल सके। तो सबसे पहले वो दोनों तौबा करें सच्चे दिल से, सच्चे दिल से, सिर्फ दिखाने के लिए नहीं, सच्चे दिल से तौबा करें। और दूसरे नंबर पर अगर वो औरत हामिला है तो जब तक वज़ह हमल ना हो जाए यानी बच्चे की विलादत ना हो जाए तब तक निकाह उससे करना ये जायज नहीं होगा। जब तक वज़ह हमल ना हो जाए तब तक उससे निकाह करना ये जायज नहीं होगा। तो लिहाजा इन दोनों शर्तों के बाद वो दोनों शादी कर सकते हैं और वो जो बच्चा है वो बच्चा अब उस आदमी की तरफ मंसूब नहीं होगा, क्योंकि जिना के नतीजे में जो बच्चा होगा वो अपने बाप की तरफ मंसूब नहीं होगा, वो माँ की तरफ मंसूब होगा, क्योंकि ये बाप और बेटे का जो रिश्ता है ये शरई नहीं है, जबकि नसब का जो मसला है ये शरई मसला है। तो उसको नसब नहीं दिया जाएगा उस बाप का, वो अपनी माँ की तरफ मंसूब होगा। तो ये जुमले मुतरजा के तौर पर एक बुनियादी एक अहम मसला जो इस बाब में पेश आता है। तो बहरहाल खुलासा ये है कि कुफ का मतलब है दीन में दोनों का बराबर होना और इफ्फत में दोनों का बराबर होना। बहुत सारे उलमा के यहाँ या फुकहा के यहाँ आप देखेंगे कि कुफ के मसले में बहुत सारी दूसरी चीजों का भी वो जिक्र करते हैं, जैसे कुछ लोग खानदान का जिक्र करते हैं, मालो दौलत का जिक्र करते हैं, नसब का जिक्र करते हैं। ये जो सारी चीजें हैं इनमें कुफ होना ये शर्त नहीं है, ना तो मालदारी में बराबर होना शर्त है, ना तो खानदान में और नसब में बराबर होना शर्त है। अगर ऐसा हो रहा है तो ठीक है, बेहतर है। अखलाक, यहां तक कि अखलाक में एक मान लीजिए एक दीनदार है और एक के अंदर दीनदारी नहीं है, अगर दोनों की शादी हो जा रही है तो क्या वो शादी सही मानी जाएगी? सही बात यह है कि वो शादी सही मानी जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है कि अदालत में और दीनदारी में और सलाहो तकवा में अगर दोनों बराबर हो तो बेहतर है। लेकिन बसा औकात इस बात की जरूरत होती है इंसान को, अगर अपने जैसा नेक और अपनी लड़की के जैसा नेक ढूंढने लग जाए तो उसको लड़का नहीं मिलेगा। तो ऐसी सूरत में अगर शादी वो कर रहा है तो जायज है, इसमें कोई शक नहीं है। यानी हर वो लड़का या वो हर वो लड़की जो दीन के अंदर है, अभी दीन से खारिज नहीं हुआ है, उससे शादी करना जायज है अगर वो गुनाहों के अंदर, फिस्को फुजूर के अंदर और बिदआत वगैरह के अंदर भी मुलव्वस है तो शादी सही होगी। गर्चे अफजल ये है कि ऐसे लड़के या लड़की से शादी ना किया जाए जो फिस्को फुजूर में या बिदआत वगैरह के अंदर मुलव्वस हो, लेकिन जहां तक बात है शादी के सही होने की तो वो शादी शरीयत के यहाँ मोतबर है, लेकिन ये खिलाफे अफजल है। ऐसा बहुत दफा होता है इस जमाने में देखा गया है। चंद लाइनें और कहके चंद लाइनें और कहूंगा, उसके बाद हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में भी कंटिन्यू करेंगे। नहीं, बस दो लाइन और। इस जमाने में ऐसा बहुत दफा, अभी खास तौर से माशाल्लाह लड़कियों को पढ़ाने का रिवाज हमारे समाज में आम हो रहा है, यहाँ तक कि दीनी तालीम देने का भी जो मसला है वो आम हो रहा है, बहुत अच्छी बात है। कई दफा होता है कि लड़की पढ़ी लिखी आलिमा है, फाजिला है, और उसके माँ बाप किसी ऐसे लड़के को पकड़ते हैं जो सेठ है, अमीर है, पैसे वाला है, दुनिया की हर बुराई उसके अंदर पाई जा रही है, यहां तक कि बसा औकात पाकदामन भी नहीं है, और उसके दौलत को, उसके खानदान को, उसकी शोहरत को और दुनियादारी को देख करके उस लड़की को उसके गले बांध दिया जाता है और उसका नतीजा क्या होता है हम सब जानते हैं। तो ये सही नहीं है, ये मुनासिब नहीं है। गर्चे अगर वो दायरे इस्लाम से खारिज नहीं है और वो पाकदामन, मतलब जो जिना से मुतालिक मसला है उसके अंदर ऐसी कोई खराबी नहीं है तो शादी तो सही होगी, लेकिन ये खिलाफे अवला है, खिलाफे अफजल है,
और उस लड़की की दीनदारी और उसका सलाहो तकवा भी दांव पर लग सकता है। इसलिए हमको देखना चाहिए कि गर्च ये शादी सही है, शरीयत की निगाह में मोतबर है, लेकिन ये बेहतर नहीं है। तो खुलासा एक लाइन के अंदर हमारी इस गुफ्तगू का ये है कि किसी भी लड़के और लड़की की शादी के लिए दो चीजें बुनियादी तौर से जरूरी हैं। एक तो दोनों का एक दीन पर होना, यहूदियत और नसरानियत को छोड़ करके, और दूसरा ये कि लड़के और लड़के लड़की का पाकदामन और आफीफ होना। अगर ये दो शर्तें नहीं पाई गई या दोनों में से कोई नहीं पाई गई कोई शर्त, तो शादी मोतबर नहीं है हमारी शरीयत के यहाँ।